हाँ हाँ जल्दी छुप जा, देखो तो वो आ रहा है कि नहीं। अबे ये तो आ रहा है, चलो नौटंकी शुरू करते हैं। यार आज तो थक गया। अरे ये सब क्या कर रहे हैं? देखो चंपा मटकी के अंदर से सारा नोट खींच ले, इसको लगेगा कि नोट लिफाफे में है। चलो भाई इसका पपलू बनाते हैं। अरे सुनते हो, मुझे टट्टी लग रही है, मैं अभी आ रहा हूँ। चलो सारे नोट निकाल लेता हूँ। अबे साले वही रख छोड़ इसे। ओ भाई मैं ग्राहक हूँ, इसे खरीदने आया हूँ। हाँ भाई 500 रुपए का है ये। साला इतना महंगा यार, इतना महंगा। अरे कोई नहीं, मेरा तो फायदा ही है। अच्छा भाई ये लो 500 रुपए, मैं चलता हूँ। भाई मजा आ गया तो। अबे साले मजा तो हमें आया, ये देख नोट। बड़ी मुश्किल से लाया हूँ, अब नोट निकाल लेता हूँ। अबे यार मजा आएगा, करोड़पति बन जाऊंगा। अबे साला नोट कहाँ गया इसमें?